कैसे कटी हो रामा कैसे कटी, रजाई बिना ठंडी कैसे कटी। हेलो, मैं मौसम हेरा फेरी कर्मचारी बोल रहा हूँ, आप कौन बोल रहे हो? अरे मैं ठंड का सताया हुआ एक आदमी बोल रहा हूँ। तो तुमको मौसम विभाग वाले से क्या जानना है? देखिए ना, कतनो रजाई ओढ़ रहे हैं, ठंडवा भागिए नहीं रहा है। अच्छा, ठंडा लग रहा है? अबे साले, ठंड से बचना है तो इधर फोन मत करो, रजाई को आधार कार्ड से लिंक करो।